Maybe we don't need no reason. दोस्तों काफ़ी सजेशन लिए मैंने अपने फ्रेंड्स से, अपने कोलीग्स से कि मैं कौन सा फ़ोन लेना चाहूँ, तो उन्होंने मुझे एक ही फ़ोन बताया आजकल जो मार्केट में बहुत ही ज़्यादा डिमांड है और जिसका नाम है MI का A1। सबसे ज़्यादा डिमांड आजकल मार्केट में इसी फ़ोन की है और चर्चा चल रही है इस फ़ोन की। तो मैंने अभी ये मार्केट से लाया है और देखते जा रहे हैं कि इसके अंदर क्या हमें साथ में मिलता है। तो ये सब अगर आप भी देखना चाहते हैं तो ये वीडियो जो है एंड तक देखिए। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए मुझे, ताकि मैं आपके लिए और भी इंटरेस्टिंग वीडियोज़ लाता रहूँगा। तो चले हम अनबॉक्स करेंगे इस MI के छोटे से इस फोन का और देखेंगे इसके साथ हमें क्या क्या मिलता है। सो गाइस, चले हम अनबॉक्स करेंगे इस डिवाइस का। तो पहले हम इसको खोलने जा रहे हैं। सो ये है हमारा फ़ोन जो आप यहाँ पे देख रहे हैं। तो इसमें मैंने ऑलरेडी जो है टेम्पर्ड ग्लास वो सब लगाया है और काफ़ी कूल है, बहुत ही बढ़िया है और लाइट वेट का है, बहुत अच्छा फ़ोन है। और पीछे की तरफ अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिल रहा है सेंसर। तो इसके बारे में हम अभी बात करेंगे। पहले इसको हम साइड में रखेंगे और आपको दिखाते हैं इसके अंदर हमें क्या मिल रहा है। तो इसके अंदर पहले ही आपको मिल रही है एक छोटा सा कवर जो एज लाइक ए टेम्पर्ड गिलास तो है नहीं ये, लेकिन हम कहेंगे बहुत ही अच्छा कवर है कोई। ये भी स्क्रीन गार्ड है, स्क्रीन कवर है और आपको मिल रहा है एक छोटा सा कपड़ा जिससे आप साफ कर सकेंगे अपना जो आपका डिवाइस है। तो इसको भी हम साइड में रखेंगे। और एक डिब्बा मिलता है हमें जहाँ पे हमें ये मालूम चलता है कि इसमें चार्जर बाकी सब कुछ मिलेगा। तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो इस साइड में आपको मिल रहा है एक सिम इजेक्टिंग टूल और उसके बाद आपको मिल रहा है यहाँ से, अगर खोलेंगे तो यहाँ से देखेंगे, यहाँ से आपको हेडफोन जो है वो इसमें आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि अभी मैं पता करके आया हूँ कि इनके साथ हेडफोन जो है वो अवेलेबल नहीं होता है। अगर आप देख रहे होंगे तो यहाँ पे आपको टाइप सी डेटा केबल जो है वो मिल रही है। और इसको भी हम साइड में रखेंगे। तो इस साइड में ये खाली हो गया। तो अब दूसरी साइड में हम देखेंगे, दूसरी साइड में आपको क्या मिलता है वो अभी पता चलेगा हमें। चार्जिंग के लिए जो ये एडाप्टर आपको मिल रहा है, बस ये काफ़ी कूल है, काफ़ी हल्का है। तो इसको भी हम साइड में रखेंगे। और ये डेटा केबल जो मैं कह रहा था यही अटैच करनी पड़ती है एडाप्टर के साथ और हमें चार्ज करना पड़ता है अपना सेल फोन। तो इन सब को मैं साइड में रखता हूँ। और उसके बाद आपको मिल रहा है एक मैनुअल इसके साथ, जहाँ पे सब कुछ लिखा गया है कि आपको क्या क्या इसके साथ मिलने वाला है और इसमें क्या कैपेसिटी कितनी है, मेमोरी कितनी है, ये सब आपको इसमें मिलेगा। तो अगर आप मैनुअल पढ़ना चाहते हो तो आप पढ़ सकते हो। तो इसको भी आप साइड में रखते हैं और देखते हैं हम इस डिवाइस को। तो ये है काफ़ी कूल फ़ोन है, काफ़ी कूल डिवाइस है, काफ़ी लाइट वेट है। अगर हम बात करेंगे इसके वेट की, इसके साथ क्या क्या मिल रहा है, ये MI का फ़ोन है। तो इसके साथ आपको मिल रहा है एक एडाप्टर, USB टाइप सी केबल मिल रही है, यूज़र गाइड मिल रहा है, वारंटी कार्ड मिल रहा है और सिम इजेक्ट टूल मिल रहा है। तो ये सब मैंने आपको बताया। गाइस, बात करते हैं पहले हम इसके ड्यूअल कैमरा। अगर आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये ड्यूअल कैमरा जो है इसके साथ आपको मिल रहा है और साथ में एक फ्लैश भी मिल रहा है। और तो और आपको फिंगरप्रिंट लॉक जो जहाँ पे आप कर सकते हैं ये आपको मिल रहा है, फिंगरप्रिंट सेंसर। और कैमरा अगर बैक की हम बात करें तो बैक कैमरा जो है वो है 12 मेगापिक्सल और दूसरा भी है 12 मेगापिक्सल। दैट मीन्स कुल मिला के बात यह है कि ये है 24 मेगापिक्सल्स का। तो एक है सिंपल कैमरा और दूसरा जो है वो टेलीफोटो कैमरा लेंस इसमें लगा हुआ है। तो इसकी वजह से आप एज लाइक ए बुलेट जो है DSLR की फोटो जैसे है वैसे आप इससे जो है वो कैप्चर कर सकते हैं। और उसके बाद आपको क्या मिलता है, आप इसमें CDMA, WCDMA, GSM, वोल्टी सब कुछ इसमें TDD, LTE वो सब आपको इस फ़ोन में मिल रहा है। कैमरा फ्रंट जो है वो 5 मेगापिक्सल का कैमरा है और स्नैपड्रैगन 625 ऑक्टा कोर प्रोसेसर इसमें आपको मिल रहा है। अल्ट्रा थिन है और फुल मेटल यूनिबॉडी है इसमें। तो जो आप देख रहे हैं ये सब ये मेटेलिक है और साइड भी मेटेलिक है। और इसमें क्या है कि रियर फिंगरप्रिंट सेंसर वो मैंने आपको बताया है। तो ये जो है फिंगरप्रिंट सेंसर है। और इसका अगर हम डिस्प्ले की बात करें तो फुल HD डिस्प्ले है 5.5 का। तो दैट मीन्स 13.9 सेंटीमीटर जो है
इसका डिस्प्ले है। और रही बात अब इसके बैटरी कैपेसिटी की, बैटरी कैपेसिटी है 3080 mAh, इसमें बैटरी भी आपको मिल रही है। तो ये सब जो है इसमें मिल रहा है आपको। और लेफ्ट साइड में यहाँ पे सिम ट्राई है, अगर आप देख पा रहे हैं तो सिम ट्राई है, इजेक्ट आप यहाँ से ट्राई कर सकते हैं। और तो नीचे जो है आपको एक स्पीकर मिल रहा है, एक चार्जर कनेक्टर पे मिल रहा है, और हेडफोन का जैक जो है वो यहाँ पे मिल रहा है। तो हम सिंपली क्या करेंगे, आपको पहले हम दिखाएंगे, इसमें हम इजेक्ट करेंगे और सिम कार्ड्स लगाएंगे। तो गाइस जैसे आप देख रहे हैं कि मैंने इसमें सिम कार्ड जो है वो लगा दिया है। तो अब ऑन करने जा रहे हैं हम, और सिंपली ये ऑन होने जा रहा है। और आप देख रहे होंगे MI का लोगो पहले ही, और उसके बाद तो यहाँ पे ऑन हुआ हमारा फ़ोन, जैसे भी आप देख रहे हैं यहाँ पे। तो सिम कार्ड जो है वो भी यहाँ पे शो हो रहा है। और उसके बाद हम चलते हैं सिंपली अब कैमरा में। और कैमरा में अगर आपको मैं बता दूँ तो आप देख रहे होंगे कैमरा जो है काफ़ी बहुत ही अच्छा है, काफ़ी कूल है। तो खैर मैंने इससे थोड़े से फ़ोटोज़ जो है, एक फ़ोटो मैंने इससे कैप्चर किया था, वो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। तो ये है जो मैं आपको लाइव दिखा रहा हूँ कि ये अभी मैंने जब मैंने ये लिया था तो कैप्चर किया था, ये देखने के लिए कि क्या इसके जो ये फोटोग्राफ्स है सही में ये कूल है, कैसे है। तो ये सब आप देख रहे होंगे। तो बात करते हैं अब हम इसकी सेटिंग्स की। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं मेरे पास इसमें एंड्रॉयड वर्जन जो है 7.1.2 है, और अभी कुछ अपडेट होने वाला है, तो हो रहा है। और बाकी जो है 4 GB की रैम है इसमें, और 64 GB की इसमें इंटरनल मेमोरी है। तो काफ़ी अच्छा है, मेरे ख्याल से काफ़ी अच्छा है। लेकिन इसमें हाइब्रिड स्लॉट जो है वो है, जैसे कि अगर आपको ये पता चले कि इसमें 2 सिम्स जो है सिम कार्ड्स वो लगा सकते हैं, या फिर 1 सिम कार्ड प्लस 1 मेमोरी कार्ड, एट अ टाइम 2 सिम कार्ड्स प्लस 1 मेमोरी कार्ड नहीं चल सकता इसमें। तो इसमें आपको सिर्फ चूज करना है, या तो एक सिम कार्ड के साथ एक मेमोरी कार्ड, या तो फिर 2 सिम कार्ड विदाउट एनी मेमोरी कार्ड। ये सब आपको चूज करना पड़ेगा। तो काफ़ी कूल है, मेरे ख्याल से बहुत ही अच्छा है। तो ये सब जो रिव्यू था ये मैंने आपको इसका दिया है। अगर आपको ये अच्छा लगा हो तो प्लीज यार लाइक करना ना भूले। सो गाइस उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया, अगर आपके लिए हेल्पफुल भी रहा होगा। अगर आप नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए मुझे, ताकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियोस लाता रहूंगा। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज एंड गुड बाय।